दोस्तों, ठंड के मौसम में होने वाली परेशानियों में जैसे थ्रोट इन्फेक्शन, टॉन्सिलाइटिस, फीवर, थ्रोट पेन, कफ, हेडेक यानी गले का संक्रमण, टॉन्सिल का संक्रमण, गले में दर्द होना, बुखार, खांसी, सिर दर्द, ऐसी सभी समस्या में होम्योपैथी में बेलाडोना इस औषधि का दवा का प्रयोग किया जाता है। दोस्तों, मैं अक्सर इस दवा का उपयोग करता हूँ। इसे 30 पावर में दिन में 3 बार सुबह, दोपहर, शाम लेने से अच्छे परिणाम प्राप्त होते हैं। दोस्तों, अगर आपको जानकारी अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और किसी डॉक्टर के परामर्श के अनुसार ही ये दवा का सेवन करें।